नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर ज्योति और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हार्ट मर्मर, यानी आपकी जो दिल की जो धड़कन है वो आपको सुनाई देती है तो उस वक्त आपको कौन सी डिसीज हो सकते हैं। वो हार्ट मर्मर जो है, दिल की धड़कन आपको जो सुनाई दे रही है वो नॉर्मल है या फिर एबनॉर्मल है, और उसके लिए कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन है वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बारे में डिटेल में आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। लेकिन इससे पहले आपने मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही में बेल आइकन का बटन है उसे जरूर प्रेस कीजिए और मेरे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कीजिए, फेसबुक पेज को लाइक कीजिए। तो ये जो हार्ट मर्मर है, ये जो दिल की धड़कन है, ये एबनॉर्मल हो सकती है या फिर नॉर्मल भी हो सकती है। हार्ट मर्मर यानी कि क्या होता है कि आपकी जो दिल की धड़कन है, चक्र के दौरान होने वाली आवाज होती है। आपकी जो सर्कुलेटरी साइकिल होती है, यानी कि हार्ट का जो सर्कुलेशन प्रोसेस होता है, जो सारी प्रोसेस है, तो उसके दौरान जो होने वाली आवाजें होती है तो उसे हम हार्ट मर्मर, दिल की धड़कन बोलते हैं। तो ये जो दिल की धड़कन है, ये डॉक्टर्स को स्टेथोस्कोप के द्वारा सुनाई देती है। ये एक सामान्य दिल की धड़कन कैसे होती है, तो लुप डुप करके ऐसी दो आवाजें आती है, तो वो एक सामान्य नॉर्मल दिल की धड़कन हो सकती है। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि ये जो आवाज है वो जोरों से सुनाई देती है। किसी किसी को खुद की दिल की धड़कन जो है वो सुनाई देती है, तो वो कभी कभी नॉर्मल या फिर एबनॉर्मल भी हो सकती है। तो ये जो हार्ट मर्मर है, ये कोई बीमारी नहीं है, लेकिन अगर आपको खुद की दिल की धड़कन जो है वो जोरों से सुनाई देती है तो उस वक्त आपको कुछ कार्डियक टेस्ट करवाने पड़ते हैं। तो उसकी वजह से पता चलता है कि आपकी दिल में अगर कुछ बीमारियां है तो उसकी वजह से वो हार्ट साउंड आपको सुनाई दे रही है, या फिर कोई पैथोलॉजिकल चेंजेस नहीं है फिर भी आपको सुनाई दे रही है, तो वो नॉर्मल है। लेकिन अगर कुछ टेस्टिंग में कुछ चेंजेस आते हैं, कुछ डिसऑर्डर्स मालूम होती है, तो उस वक्त यह हार्ट साउंड या हार्ट मर्मर जो है वो एबनॉर्मल हो सकता है। उस वक्त आपको ये हार्ट मर्मर को ठीक करने के लिए कुछ मेडिसिन लेने पड़ते हैं। कुछ मेडिसिन का कोर्स जो है वो आपको जरूर करना पड़ता है। तो ये जो लुप डुप, ये जो आवाज है, जब वॉल्व क्लोज होती है, दिल की जो दीवारें होती है वहां पर वॉल्स मौजूद होती है। जब ब्लड आता है तो वो खुल जाती है, ब्लड नीचे की ओर चला जाता है तो वो बंद हो जाती है। तो ऐसी जो वॉल्व होती है तो उसकी जो आवाजें आती है लुप डुप, उसे हम हार्ट मर्मर बोलते हैं, दिल की धड़कन बोलते हैं। लेकिन वो अगर एबनॉर्मल रहती है तो उस वक्त आपको उसका इलाज करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। तो उसके लिए कौन से मेडिसिन हम इस्तेमाल करेंगे, होम्योपैथी में कौन से मेडिसिन मौजूद है ये हार्ट मर्मर के लिए, अब उसके बारे में हम बात करते हैं। और इम्पोर्टेंट मेडिसिन है, आप हार्ट मर्मर यानी कि आपके दिल की धड़कन जब तेज हो जाती है, एबनॉर्मल रहती है, तो उस वक्त इस्तेमाल करेंगे वो है अर्स आयोड। इसमें क्या होता है कि आपके हार्ट का डिजेनरेशन, मायोकार्डियल डिजेनरेशन, ऐसी पैथोलॉजिकल कंडीशन होती है तो उस वक्त मेडिसिन हम इस्तेमाल करते हैं। मायोकार्डियल डिजेनरेशन यानी कि आपके दिल की जो दीवारें होती है, वॉल्स जो होती है, मसल्स जो होती है, तो वो जब डिजेनरेट होने लगती है, उसका फंक्शन जो है वो धीरे धीरे कम होने लगता है, तो उस वक्त आपके दिल की धड़कन जो है वो बढ़ने लगती है। तो उस वक्त ये अर्स आयोड मेडिसिन हम 30 या फिर 200 पोटेंसी में इस्तेमाल कर सकते हैं। डायरेक्टली इसके 2 बूंद हम आपके टंग पर डालेंगे, दिन में 2 बार, सुबह और शाम। नेक्स्ट जो मेडिसिन है वो है औरमूर। जिन लोगों में उच्च रक्तचाप की परेशानियां होती है या फिर उनके ब्लड वेसल्स में कुछ एबनॉर्मल पैथोलॉजिकल चेंजेस हुए हैं, तो उस वक्त अगर उनकी दिल की धड़कनें बहुत तेजी से उनको सुनाई देती है तो उस वक्त ये औरमूर मेडिसिन जो है ये हम हार्ट मर्मर के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये भी 30 या फिर 200 पोटेंसी में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, दिन में 2 बार, सुबह और शाम। नेक्स्ट जो मेडिसिन है वो है ब्रायोनिया अल्बा। इसमें क्या होता है कि आपके हृदय पर आपको बहुत ज्यादा दबाव महसूस होता है, ऐसे लगता है कि कोई तो भी आपके दिल को दबा रहा है, उसके वजह से आपको बहुत ज्यादा दर्द होता है। आपके हृदय के यहाँ पर आपको ऐसे जलन जैसा महसूस होता है, बहुत ज्यादा दर्द, ऐठन जैसा दर्द आपको महसूस होता है। साथ ही में ये जो हार्ट मर्मर की जो भी समस्या है उसमें भी ये ब्रायोनिया अल्बा मेडिसिन आप 30 या फिर 200 पोटेंसी में इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट और बहुत ही इम्पोर्टेंट मेडिसिन
मेडिसिन हार्ट डिसीजेस के लिए इस्तेमाल किया जाता है वो है कैक्टस ग्लैंडिफ्लोरस। ये 30 या फिर 200 पोटेंसी में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको दिल की जो भी बीमारियां होती है तो वहां पर ये कैक्टस ग्लैंडिफ्लोरस मेडिसिन बहुत अच्छी तरीके से बहुत सारे पेशेंट्स में इस्तेमाल किया जाता है। उनको अगर दिल की बीमारी है, हाई रक्तचाप की बीमारी है या फिर उनके दिल में, उनके हार्ट में कुछ भी पैथोलॉजिकल चेंजेस हो गए हैं, उसकी वजह से उनको हार्ट मरमर की परेशानियां होती है, तो वहां पर ये कैक्टस ग्लैंडिफ्लोरस मेडिसिन जो है ये हम इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन है वो आप इस्तेमाल करेंगे वो है नाजा। इसमें क्या होता है कि अगर आपको कुछ अदर इन्फेक्शियस डिसीजेस हो गए हैं और उसका इन्फेक्शन आपके हृदय तक चला जाता है, आपको आपके दिल का इन्फेक्शन हो जाता है, उसके मसल्स का मायोकार्डाइटिस जिसे हम बोलते हैं उसका अगर इन्फेक्शन हो जाता है, तो उस वक्त भी अगर आपके दिल की धड़कनें चेंज हो जाती है तो वहां पर भी ये मेडिसिन जो है ये हम बहुत अच्छी तरीके से 30 या फिर 200 पोटेंसी में इस्तेमाल कर सकते हैं। और भी बहुत सारी मेडिसिन है जैसे कि क्रेटागस ऑक्सीकेंथा, स्पाइजेलिया, ये सारी मेडिसिन जो है ये हम कार्डियक मरमर, आपके दिल की जो धड़कनें तेज हो जाती है, आपको सुनाई देती है, वहां पर एबनॉर्मल चेंजेस होते हैं तो वहां पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये जो सारी मेडिसिन मैंने बताई ये सिम्टम सिमिलैरिटी पर आप ले सकते हैं, जहां पर भी आपके दिल की धड़कनें जो है वो बहुत ज्यादा तेज हो जाती है, आपको हार्ट मर की परेशानियां जो है वो होती है, तो उस वक्त मेडिसिन जो है ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही में ये मेडिसिन आप आपके नजदीकी होम्योपैथिक डॉक्टर्स जो है उनसे, उनकी सलाह से भी ले सकते हैं, या फिर आपको डिटेल में ऑनलाइन कंसल्टेशन करना है तो मुझे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने जो व्हाट्सएप नंबर दिया है उस पर आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो में हमने बात की कि हार्ट मरमर क्या होता है, वो एबनॉर्मल या फिर नॉर्मल भी हो सकता है। नॉर्मल रहता है तो आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। अगर आप इन्वेस्टिगेट करते हैं यानी कि हृदय की जो भी टेस्ट होती है वो आप करते हैं, चाहे वो 2D को, चेस्ट एक्सरे जो भी हो, ECG हो, वो करते हैं, उसके बाद कुछ चेंजेस, पैथोलॉजिकल चेंजेस देखने को मिलते हैं और एबनॉर्मल वो हार्ट साउंड रहते हैं, हार्ट मरमर रहते हैं, तो उस वक्त आपको ट्रीटमेंट लेना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। ये वीडियो आपके फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिए जिनको भी हार्ट मरमर की परेशानियां होती है, दिल की कुछ बीमारियां होती है, तो उनके लिए वीडियो और मेडिसिन दोनों मददगार रहेंगे। तो मेरे इस यूट्यूब चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही में बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए, मेरे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कीजिए और फेसबुक पेज को लाइक कीजिए। थैंक यू। चैनल सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करें।